दोस्तों आज हम एक ऐसे सब्जेक्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं जो आपके मोबाइल रिपेयरिंग करियर में 4 चांद लगा देगा। ये वीडियो उन लोगों के लिए जिनको लाइट सेक्शन बहुत ज्यादा हार्ड लगता है और आईसीज नहीं अरेंज कर पाते। D8 12 पिन लाइट आईसी की जगह पर 6 पिन लाइट आईसी और D8 9 पिन लाइट आईसी की जगह पर भी 6 पिन लाइट आईसी लगाना सिखा सकता हूँ। टाइम वेस्ट ना करते हुए सबसे पहले हम सभी आईसीज के पिन आउट चेक कर लेंगे, जो कि मैं आपको डिस्प्ले कर दे रहा हूँ। अब 12 पिन लाइट आईसी में से हमें सिर्फ 6 पिन ही काम के निकालने हैं, तो जो पिन हमारे काम की नहीं उन्हें हम रेड क्रॉस से मार्क कर देंगे। स्विचिंग PWM और कैथोड की लाइंस की जरूरत है, साथ में ग्राउंड चाहिए। इसके बाद सारी सप्लाईज को हम अवॉइड कर देंगे। यहाँ पे कुछ सप्लाईज के नाम कॉमन है, जो कि अगर आप दिमाग लगाओगे तो आपको समझ में आ जाएंगे। और अगर आपको इस पे प्रैक्टिकली वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताओ, आपको वीडियो मिल जाएगा।